दोस्तों आज की वीडियो है कि अगर पुरानी स्लैब आपकी उसको नए के साथ जोड़ना है तो लीकेज ना हो उसके लिए आप क्या कर सकते हो, वो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि क्या सलूशन, क्या किस तरीके से आपको स्लैब जोड़नी है। दूसरा मैं बताऊंगा कि आपकी स्लैब में क्रैक है उसको सस्ते में बंद कैसे करना है कि आपकी लीकेज नहीं हो उस क्रैक से। और साथ ही साथ मैं बताऊंगा अगर जॉइंट दो स्लैब आपने कर दी हैं और फिर भी लीकेज हो रही है तो कौन सा केमिकल है उस पर लगाएंगे तो लीकेज हमारी रुक जाएगी। तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। आपके स्लैब पे, रूफ पे किसी भी किस्म की लीकेज है उसको आप रोक सकते हो इस वीडियो के बाद। जो पुरानी स्लैब और नई स्लैब होती है उसको जोड़ने के लिए क्या बेस्ट तरीका है, आपको 3 केमिकल में बताऊंगा, पूरा प्रोसेस आपको बताऊंगा कि जो बेस्ट तरीका है दोनों स्लैब को जोड़ने का। होता क्या है, प्रॉपर से स्लैब जुड़ती नहीं है और वहां होती है लीकेज, और वो लीकेज की प्रॉब्लम पूरी लाइफ रहती है। केमिकल से नहीं होने वाला, प्रॉपर एक तरीका होगा अगर तो फिर आपका पानी रुकेगा, नहीं तो वहां से लीकेज होती ही रहेगी। तो स्टार्ट करते पहले थ्योरेटिकल पार्ट बताता हूँ, फिर पूरा प्रैक्टिकली जैसे सामने देख रहे हो हम स्लैब पे जाके काम करेंगे। स्टार्ट। पुरानी स्लैब हमारी ये मतलब घर बना हुआ है अभी, मन देखो मैं बता देता हूँ। हमने जो एग्जांपल मैं ले रहा हूँ, ये एक घर बना हुआ है, हाउस है। अभी मन किया कि इसको थोड़ा एक्सटेंड करते हैं और बड़ा घर बन गया, तो यहाँ की स्लैब को तो यहाँ से मिलाना ही है। तो इसको मिलाने का सबसे बेस्ट तरीका क्या है, मैं एग्जांपल ले लेता हूँ। एक टुकड़ा स्लैब का ये आ गया, इसका फ्रंट ये वाला, ये सरिये कई जगह तो निकाले होते हैं, कई जगह नहीं निकले होते हैं। जहां नहीं निकले होते हैं वहां बहुत दिक्कत होती है, वहां आपको अच्छे से सरिया बाहर होगा तब भी आपका ये पॉसिबल होगा। ठीक है, हमेशा आपको अगर सोचा है कि आपको घर बनाना है, आगे एक्सटेंशन करनी है, वहां डोवेल्स जरूर छोड़ दो, मतलब बाहर सरिया निकला हुआ थोड़ा छोड़ दो। ऐसे तो आपको 50D के हिसाब से छोड़ना होता है, मतलब 10 mm का तो 500 mm बाहर होना चाहिए। लेकिन इतना नहीं कर सकते हो तो 1 फुट जितना तो छोड़ना ही छोड़ना पड़ेगा। ठीक है, ये आ गया सरिया निकला हुआ है। अभी नीचे आते हैं, हमने बनानी है दूसरी स्लैब, ये मैं दिखा देता हूं आपको, हो जाए। एक घर है, ठीक है, नीचे दीवारें हैं। तो क्या करना है, इस स्लैब को पहले आपको तोड़ देना है इतना, मतलब ऐसे इसका ये कोने निकाल देने हैं सब। ठीक है, उसको तो कुछ ऐसा बना देना है आपने। ये आ गया आपका सरिया, दिखेंगे ऐसे स्लैब हो गई आपकी। मतलब उसको ज्वाइंट बनाने के लिए आपको हमेशा इंक्लाइंड ऐसे तोड़ना है। उसको तोड़ दिया, सरिया आगे आपको रख लो कि ये 500 mm है तो लैब करके हो जाएगा, क्योंकि 500 mm तो कहीं जरूरी होते ही नहीं है, मेरे को पता है। तो ये लगा लो 1 फीट है, 1 फीट नीचे वाला थोड़ा कम है। तो इसको अगले सरियों को ऐसे करना है। हमने ये सरिया डाला, ठीक है, ये दूसरा सरिया डाला, इसको बेल्ड करा लो। बेस्ट तरीका है, इसको बेल्ड करा लो अच्छे से। बेल्डिंग एक तो सेफ नहीं होती सरिये में करने, क्योंकि प्रॉपर बेल्डिंग चाहिए, लेकिन आप करवा दो, कोई दिक्कत नहीं है, ये बेल्डिंग करवा दो। अगर 4-4 इंच 5-5 इंच बेल्डिंग हुई है ना, उसको कुछ नहीं होने वाला। ये हो गया एक पहला स्टेप। दूसरा स्टेप आने वाला है, उसमें आपको उसमें केमिकल यूज करना है। इसमें केमिकल लगा के ही कंक्रीट करना है। मैं आपको साइड पे लेके भी दिखाऊंगा, केमिकल पूरा प्रोसेस बताऊंगा, कैसे केमिकल लगाना है, कैसे कंक्रीट करना है, कैसे उस जगह पे वाइब्रेट करना है, वो सब बताऊंगा। लेकिन इधर केमिकल 3 केमिकल मैं आज आपको बताने वाला हूं, जो आपको, क्योंकि एक केमिकल बताऊंगा आपके एरिया में नहीं मिलेगा तो दिक्कत हो जाएगी। 3 केमिकल बताऊंगा, उस कंपनी का जो भी आपको मिलता है आपको मैं बताऊंगा, रेशो कितनी डालनी है सब मैं बताने वाला हूं। चलो पहले बता देता हूं, फिर आपको मैं साइड पे लेके चलता हूं। पहला केमिकल, मैं इनमें से एक केमिकल का आपको साइड पे लाइव करके भी बताऊंगा। पहला केमिकल है सिक्का दूर 32LP। ये सिक्का कंपनी रहती है इसकी, सिक्का नोट कर लो, सिक्का कंपनी। इसके 2 कंपोनेंट होते हैं, कंपोनेंट ए, ये सब यूज किए गए हैं, मैं तभी इनके अच्छी क्वालिटी के बता रहा हूं आपको, बाकी तो काफी मार्केट में मिल जाएंगे आपको। इसका 2 रेशो डालनी होती है, ए होता है, फिर इसकी 1 रेशो डालनी होती है। इसका कुछ व्हाइट कलर होता है, इसका कुछ ऐसे ब्लैक कलर होता है, शायद मैं भूल गया हूं। तो इनका जोड़ बनाना है दोनों का, मतलब 2 रेशो ए डालोगे, 2 kg अगर आपने कंपोनेंट ए डाला, 1 kg आपको बी डालना है। ए बन गया। इसको आपको क्या करना है, ब्रश से लेना है, इस पे लेप मारना है और 15 मिनट के अंदर कंक्रीट उधर कर देना है, अच्छे से प्रॉपर वाइब्रेट करके, वाइब्रेशन करके। ये हो गया, नोट कर लो। दूसरा आ गया फॉस्रोक का निटोबॉन, ये तो काफी अच्छा है, ये मैं प्रेफर करता हूं यूज करना आप, निटोबॉन SBR लिटेक्स।
ये आपको यूज करना है। इसको भी प्रॉपर प्रोपोर्शन से, इसको भी, इसका मतलब एक व्हाइट कलर का आएगा, एक उसमें ऐसे ग्रे ग्रे, उसको दोनों को मिक्स करके उसको आपको प्रॉपर वे से यहां मार देना है। तीसरा डॉक्टर फिक्सिट का, वो तो हर जगह आपको अवेलेबल होगा, चाहे कहां भी कहीं भी डॉक्टर फिक्सिट का मिलता है। चलो इसको मैं बताने के लिए आपको साइड पे ले जाता हूं, पूरा प्रोसेस करूंगा, आपको साथ में दिखाता जाऊंगा। चलो हम साइड पे आ चुके हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले ये गलती मैंने आपको कल बताया था, इसमें सरिया नहीं छोड़ा है, इसमें प्रॉपर से उन्होंने तोड़ा नहीं है। ये काफ़ी गलतियां हैं जो मेरी कल की वीडियो है उसमें दिखाई हैं। मैंने 6 गलतियां दिखाई थी, वो आप जाके वीडियो देख सकते हो, काफ़ी अच्छी वीडियो थी। ये स्लैब है, ये पुरानी स्लैब है, इधर नई स्लैब बनने वाली है। इधर 2 गलतियां तो हो चुकी हैं, एक तो यहाँ बेल्ट नहीं किया प्रॉपर से, और दूसरा इसको प्रॉपर से तोड़ा नहीं है। ये 2 गलतियों को हम अभी समझाने के लिए मैं इग्नोर करता हूँ, क्योंकि यहाँ काम नहीं हुआ है। तो आगे हम प्रोसेस करते हैं कि अगर आपको ज्वाइंट करना है तो कौन केमिकल कैसे यूज़ करना है आपको, ठीक है। तो जो केमिकल हम यूज़ कर रहे हैं, डॉक्टर फिक्सिट 301 पेडिग्रीड URP, ये केमिकल भी अच्छा है, डॉक्टर फिक्सिट का है, पेडिग्रीड कंपनी का है। इसका मैं थोड़ा आपको बता देता हूँ। इसका देखो, आपको प्रोपोर्शन प्रॉपर वे से आपको इसका प्रोपोर्शन यूज़ करना है। ये आपको मार्केट में 320 रुपये का मिल जाएगा पर kg। और इसको यूज़ करने के लिए आपको क्या करना है, 1:3 याद रखना। कितनी? 1:3। 1 रेशो आपका मतलब एयर केमिकल रहेगा, 1 रेशो पानी का रहेगा, और 3 रेशो सीमेंट आपको यूज़ करना है। मैं आपको दिखाता हूँ आगे इसका पूरा करके। ये आपका रेशो रहेगा 1:3 रेशो आपका रहने वाला है। तो अभी स्टार्ट करते हैं प्रोसेस। ये इन्होंने प्रॉपर वे पहले पानी यूज़ कर लिया उसमें। तो अगर मैं एग्जांपल लेता हूँ अभी, ठीक है, 1 kg हम केमिकल यूज़ कर रहे हैं। कितना? 1 kg केमिकल। सुनते हैं ना, वो बोतल जो आपने देखी वो 1 kg थी, प्लस फिर क्या करना है, 1 kg आपको पानी यूज़ करना है, वाटर। 1 kg कितना? पानी। 1 kg केमिकल, 1 kg वाटर। फिर आपको यूज़ करना है 3 kg सीमेंट, ठीक है। ये घोल बना लेना है, अच्छे से उसको प्रॉपरली मिक्स कर लेना है। फिर आपको इसको आगे फर्दर इसको मैं यूज़ करने का आपको प्रोसेस पूरा बताऊंगा। मैं थोड़ा स्पीड में आपको दिखा देता हूँ, क्योंकि आपका ज़्यादा टाइम मैं लूँगा नहीं। थोड़ा स्पीड में हम इसको देख लेते हैं कि कैसे इसमें मिक्सिंग की प्रॉपर, कैसे उसमें केमिकल डाला जाएगा। अभी मतलब एक बार प्रॉपर मिक्सिंग हो जाए उसके बाद उसमें केमिकल डाल देना है। देखो 1 kg का हमारा सीमेंट और वाटर हो गया था, उसमें 1 kg हमने पूरा केमिकल उसमें मिक्स कर लिया। फिर इसको आपको प्रॉपर वे से उसको मिक्सिंग करके आगे मैं बताता हूँ कैसे उसको आपको लेप पे लगाना है। फिर उसके बाद आपको उसको कंक्रीट कर देना है। लेकिन जब आप कंक्रीट करोगे कुछ चीज़ें आपको ध्यान में देनी है, मैं बता देता हूँ, नहीं तो फिर भी लीकेज की आपको प्रॉब्लम रह सकती है। देखो जैसे सबसे पहले क्या करना है, उस एरिया में पानी मार लेना है, उसके बाद ये केमिकल आपको उस पर डालते जाना है। इसको प्रॉपर प्रोपोर्शन में डालना है कि कोई भी जगह अच्छे से मतलब रहनी नहीं चाहिए कोई भी जगह। इसको हम जब डाल देंगे उसके बाद विदिन 15 मिनट के अंदर आपको उसके ऊपर कंक्रीट डाल देना है और प्रॉपर वे से उसको वाइब्रेट करना है। उस एरिया में ऐसे वाइब्रेट करना है कि आपका कहीं भी कुछ वॉइड्स रहे नहीं। अभी लीकेज हो गई है, उसको कैसे सही करना है वो हम सीखेंगे। तो इसको करने के 3-4 तरीके होते हैं। सबसे पहले मैं समझाता हूँ। तो सबसे पहले जहां भी हमारा जॉइंट होगा, जहां हमारा क्रैक है, जहां 2 छत मिले हुए हैं, सबसे पहले उस क्रैक को आपको खोलना है। मतलब क्लीन कर लो एरिया को, और जो कंक्रीट कटर रहता है उससे कट कर लो। जहां जहां क्रैक है वो चीज़ पूरी आपको कट कर लेने। आपको मतलब क्रैक की डेप्थ 1 इंच तक कितना कर दो कि 1 इंच तक वो हो जाए। 1 इंच से ज़्यादा, क्योंकि हमारी 6 इंच की स्लैब है, तो अगर हम 1-2 इंच उसको छेड़ते हैं कोई दिक्कत नहीं होगा, ज़्यादा क्रैक वो बड़ा नहीं होगा। उसको अच्छे से कट कर लो। जैसे वो कट कर लिया उसके बाद आपको क्या करना है, आपको केमिकल लेने हैं। डॉक्टर फिक्सिट का लो, आप सिक्का का लो, या किसी भी कंपनी का लो, वो लिक्विड फॉर्म में होना चाहिए। वो लेके आपको उसको ब्रश से साफ कर लेना है। मतलब पहले अच्छे से हवा मार लो या पानी मार लो, पूरा क्लीन हो जाना चाहिए। उसके बाद एक कोटिंग उसमें कर दो। डॉक्टर फिक्स की 2K आता है, 301 आता है, URP आता है, किसी की भी लेके उस पर कोटिंग कर लो। कोटिंग एक बार हो गई, उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद फोम आता है, जैसे आप सामने स्क्रीन पे भी देख रहे हो, ये फोम रोल रहता है। उस क्रैक में आपको ये नीचे तक फिल कर देना, मतलब इसको पूरा दबा के फिल कर देना है। जैसे आपने दबा के इसको फिल कर दिया, उसके बाद हमारा पीडीशील का ये जो केमिकल है सामने आप देख रहे हो, इसका सीलेंट आता है, लिक्विड फॉर्म में होता है, पूरा ऐसे मतलब फ्लोएबल होता है, खुद ही सीलेंट बोल लो इसको। तो ये सीलेंट उसमें फिल कर देते हैं हम लोग।
तो ये एक प्रोसेस हो गया। इस प्रोसेस को थोड़ा ये कॉस्टली पड़ता है, कॉस्टली इन द सेंस इतना ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं पड़ेगा, एक प्रोसेस ही हो गया। दूसरा प्रोसेस क्या होता है, दूसरे प्रोसेस में हम करते हैं, वैसे ही हमने कटिंग कर ली, जो क्रैक हमें दिख रहा था उसको कटिंग कर लिया अच्छे से, जहाँ ज़्यादा क्रैक था उसको थोड़ा ज़्यादा कर लिया। उसके बाद हम क्या करते हैं, उसमें सेम एक लेयर आपको वाटरप्रूफिंग केमिकल की कोटिंग करनी है। जैसे हमने कोटिंग कर ली, उसके बाद जहाँ ज़्यादा खड्डा हो गया, मतलब ज़्यादा लग रहा है आपको, तो वहाँ पे जो हमारी चिकन मैश रहती है, वायर मैश, उसको डाल लो कि मतलब वहाँ क्रैक नहीं आए, श्रिंकेज क्रैक आने के चांसेस रहते हैं। तो हम क्या करते हैं, वहाँ पे रीइंफोर्समेंट प्रोवाइड कर देते हैं, तो मतलब एक चिकन मैश डाल देते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, मार्केट से आपको चिप्स मिलेगी, जैसे एग्रीगेट ही बोलो, जो एक 0 mm से 1 mm या 2 mm तक का एग्रीगेट रहता है, उसको चिप्स, आप जैसे ही चिप्स बोलोगे मार्केट में जाके आपको मिल जाएगी। वो ज़्यादा कुछ कॉस्टली नहीं होती, वो कुछ 50 रुपये 5, मतलब 10 रुपये किलो के हिसाब से होती है, तो वो आप चिप्स ले आओ। उसके साथ आपको वाटर प्रूफिंग केमिकल एक लाना है, डॉक्टर फिक्स सिक्का का, आप बोलोगे कि वाटर प्रूफिंग केमिकल चाहिए, रूफ के लिए चाहिए, जो भी बोलोगे आपको दे देगा। क्योंकि ये रेजिन होता है, इसका काम वो ये रिपेल करना वाटर को, वो अपने आप कोई भी केमिकल होगा अच्छी कंपनी का वो कर लेगा। तो उसमें हमें क्या करना है, जो चिप्स हमने लाई है, चिप्स को मिक्स करना है। जैसे प्रोसेस आप सामने देख रहे हो, ये सेम प्रोसेस किया गया। चिप्स को मिक्स करना है, उसमें आपको सीमेंट डालना है, रेशो बनानी है। आप जो रेशो आपकी रहेगी 1:2 की रेशो करो, मतलब आप एक तगारी सीमेंट डालोगे तो 2 तगारी आप कंक्रीट चिप्स डाल दो, ठीक है। तो उसमें आपको वाटरप्रूफिंग केमिकल डालना है, दोनों को अच्छे से मिक्स करना है। जब मिक्स कर लोगे उसमें वो फ्लोएबल बन जाएगा, वो माल जो होगा वो अपने आप बहने लग पड़ेगा, अपने आप कंपैक्शन उसकी होती है, तो वो दिक्कत नहीं रहती है। वो जब एक बार कंक्रीट बन गया, उसको थोड़ी देर आपको 5 से 10 मिनट रहने देना है, उसमें जो भी प्रोसेस रहेगा होने लग पड़ेगा। उससे पहले आपको क्या करना है, जो हमने क्रैक किया था, कटर से काटा हुआ था, वहाँ पे जो कोटिंग है, एक कोटिंग हमने लंबी तरीके से करनी है हॉरिजॉन्टल, दूसरी उसके अपोजिट डायरेक्शन से। जब हमारी कोटिंग हो जाएगी तो वो उसको 1-2 मिनट सूखने देना है। उसके बाद हमने जो ये माल बनाया है, इसको क्या करना है, उसमें डालते जाना है, जो हमारा एरिया होगा, ठीक है, उसमें डालते गए और ये अपने आप फ्लोएबल होगा। इसमें थोड़ी बहुत अगर वाइब्रेशन की ज़रूरत पड़ती है, वाइब्रेटर रखो या आप हाथ से इसको खींचते जाओ। जैसे ही आपने वो कर लिया, वो प्रॉपर से फिल हो जाएगा, उसकी फिनिशिंग करनी है। और उसको कभी भी जो स्लैब होगी, स्लैब से ऊंचा मत रखना, उसको 1 mm 2 mm डाउन ही रखना, क्योंकि इसके बाद हम फर्दर एक प्रोसेस करने वाले हैं। डाउन रख दिया, उसको प्रॉपर फिनिशिंग दे दी, जहाँ पे हमारा पानी के स्लोप था वहाँ पे पानी की स्लोप दे दी। जैसे ही वो हो गया, उसके बाद उसको आपको रहने देना। और उसके जैसे ही हमने कंप्लीट हो गया प्रोसेस, 3-4 घंटे बाद उसकी हमें क्यूरिंग स्टार्ट कर देनी है। आपको क्या करना है, जो बैग होते हैं, जूट के बैग होते हैं, उनको गीला करके उस पर डाल दो, या ऐसे उस पर पानी डालते रहो। आपको 3 से 4 दिन इसकी क्यूरिंग करनी है। ऐसे तो 7 दिन हमें क्यूरिंग करनी होती है, तराई करनी होती है, लेकिन 3-4 दिन क्यूरिंग करो। उसके बाद आपको क्या करना है, टार आती है, कोल टार, मतलब लुक भी बोलते हैं जिसको, तो उसको आपको मार्केट से भी मिल जाएगी। जैसे आप सामने देख रहे हो, किलो के हिसाब से होती है, 300 रुपये 400 फ्री में मिल जाएगी। वो अगर कोई काम लगा हुआ है वहाँ फ्री से आपको दे देगा। वो कोल टार लेनी है, उसको गर्म करना है, और जो मोटा रेता रहता है, मोटी सैंड रहती है 1-2 mm की, उसके साथ मिक्स करके आपको एक लेयर उसके ऊपर कर देनी है। सैंड अगर नहीं भी मिक्स करते हो, एक लेयर तब भी आप उसके ऊपर कर दो, क्योंकि वो जो होगा बिल्कुल आपका वाटरप्रूफ एरिया हो जाएगा, क्रैक्स के चांसेस नहीं रहेंगे। तो वो जो पानी होगा ऊपर से फ्लो इजिली कर जाएगा, पानी रुकना नहीं चाहिए। इस हिसाब से आपको वो बनाना है कोल टार, जहाँ जो मिक्सचर हमने पहले किया, कि पानी उसके ऊपर से निकल जाए। पानी रुकेगा तो क्रैक, जो चांसेस होते हैं कि थोड़ा लीकेज हो सके, क्योंकि जब एक बार क्रैक को सही करने में तरीका होता है तो उसमें लीकेज के 1-2% चांसेस, ये नहीं बोलता 100% उस चीज़ का रिजल्ट रहता है। 98-99 बोल सकते हैं, 1% तब भी वो चांसेस रह जाते हैं। तो आपको पूरा प्रिकॉशन लेना है जब भी करना है। तो ये प्रोसेस होता है, ये 2 प्रोसेस किए जाते हैं। एक जगह पहले फोम डाला जाता है, उसके ऊपर सीलेंट डाल दिया जाता है। दूसरा ये प्रोसेस है, सस्ते, काफ़ी कोई कॉस्टली नहीं है, 1000, 2000, 3000 रुपये आपका लगेगा, और ये बेस्ट सोल्यूशन है। कंप्लीट आपके क्रैक का वो इलाज हो जाएगा। बाकी ऐसे और अगर पूरा छत क्रैक वो कर रहा है, तो आप उस पर पूरा जो कोल टार का सीलेंट, मतलब कोल टार आती है, इपॉक्सी टार आता है, इसको पेंट करवा दो, मतलब पूरे छत पे, या 2K कोटिंग करवा दो पूरे छत पे, चाइना मोज़ैक करवा दो, टाइल लगवा दो। ये काफ़ी
काफ़ी महंगे महंगे प्रोसेस हैं, ऐसे में नहीं जाना है। ये जो प्रोसेस मैंने आपको बताया ये अच्छा और सिंपल प्रोसेस है, आप इसको अपना सकते हो। इसमें 2 स्लैब को जोड़ा गया था, एक पुराना घर बना हुआ था, नया घर बनाया तो उसकी स्लैब को जोड़ा, और उसी दौरान क्या हुआ, जो जॉइंट दिया गया वो अच्छे से नहीं दिया गया और उसमें लीकेज स्टार्ट हो गई। मतलब उन्होंने फिर उसके बाद उसको 2 बार तोड़ के फिर फिक्स किया, सीमेंट की पेस्ट लगाई, अकेला सीमेंट लगाया, कंक्रीट लगाया, लेकिन वो पानी नहीं रुका। क्यों नहीं रुका वो मैं आगे बात करने वाला हूं। और साथ ही साथ जिनकी नई छत बन रही है और आपके घर में भी वो लीकेज ना आए, उसको सही से कैसे करना है इस पे वीडियो मैं बना चुका हूं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। अभी बात करते हैं, जब वो लीकेज आ जाती है उसको सही करने के बेस्ट तरीका क्या है। मैं 2 केमिकल बताऊंगा आपको। 2 केमिकल मैंने अप्लाई किए खुद में वहां, तो उनका रिजल्ट क्या रहा। मतलब मैंने उनको अप्लाई किया अप्रॉक्स 2-3 घंटे पहले, और उसके बाद तुरंत इतनी तेज बारिश पड़ी, लेकिन वो जो लीकेज हो रही थी उसमें 3-4 बार वो कंक्रीट कर चुके थे, सीमेंट कर चुके थे, पानी नहीं रुक रहा था। लेकिन वो 2 केमिकल जब मैंने लगाए तो उनसे पानी रुक गया। कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है, वैसे सेम केमिकल दूसरी कंपनी के आप यूज कर लो, या दूसरी ये कंपनी के मत करो। मैं नहीं बोल रहा कि इस कंपनी के लो, मैंने ये प्रोडक्ट खुद यूज किया तभी मैं आपको बोल रहा हूं। मतलब लीकेज उससे 100% रुक गई, थोड़ा भी पानी अंदर नहीं जा रहा। तो मैं बताता हूं, सबसे पहले क्या था, ये सामने जो आप स्लैब देख रहे हो, इसमें 2 एक दूसरे के ऊपर स्लैब है। आप सामने आपको आइडिया भी लग रहा होगा कि इसमें क्या किया हुआ है। पहले मतलब बहुत चीजें की है, कंक्रीट भी दिख रहा होगा, अभी पपड़ी बन के वो निकल रहा भी था। तो आपको क्या करना है, जो आपके 2 छत मिले हुए हैं उनको सबसे पहले तो साफ कर लेना है। जो पपड़ी बन के निकल रही है चीज, वो पपड़ी को साफ निकाल देना है आपको। जो क्रैक है उसको थोड़ा एक्सपोज करना है, सामने करना है, और मतलब साफ एरिया होना चाहिए। जब एक बार साफ एरिया आपका हो जाएगा, उसके बाद क्या करना है आपने, ये पोरसील C900 है, एक केमिकल है। मतलब एक ऐसा केमिकल है जो जिसकी विस्कोसिटी लो है, और वो आपने जो क्रैक्स रहेंगे उनके अंदर इंसर्ट हो जाएगा, मतलब फिल हो जाएगा। ऐसा ही केमिकल आपको लेना है। ऐसे काफ़ी केमिकल आते हैं, काफ़ी कंपनीज के आते हैं, आप किसी भी कंपनी का वो केमिकल ले लो। ये नीलम बिल्डिंग प्रोटेक्शन प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का केमिकल है। इसको हमने यूज़ किया। हमने सबसे पहले साफ किया एरिया को, फिर हमने एक लेयर लगाई इस पे, और लेयर इस तरीके से लगाना आप कि इसको सूखने नहीं देना। मतलब जहां आपका क्रैक होगा ना उसके दोनों तरफ 4-4 इंच या 5-5 इंच चढ़ा दो। जैसे मैं सामने कर रहा हूं, मैंने ऊपर भी लगा दिया, नीचे भी लगा दिया। मतलब इसको कंटिन्यूस लगाते रहना है। पहले हॉरिजॉन्टल आपने लगा लिया, ठीक है, और फिर आपको वर्टिकल लगा देना है। मतलब हर तरीके से वो क्रैक फिल होना चाहिए। और ये देखना, पहला लेयर लगा के ये नहीं करना कि इसको थोड़े सूखने देता हूं फिर दूसरा लेयर लगाता हूं, वो ऐसा नहीं होगा। अगर पहला लेयर लगा के सूखने दोगे, दूसरी लेयर अपने आप ऊपर से निकल आएगी। तो आपको गिले गिले में ही पूरा ये केमिकल जो है चारों तरफ मार देना है, जहां आपकी लीकेज है, जहां आपका जॉइंट है। ये हो गया। जब ये प्रोसेस हो जाता है, फिर उसके बाद हमने क्या किया, इसको सूखने को 2 घंटे छोड़ दिया। जब इसको सूखने को 2 घंटे छोड़ दिया, तो उसके बाद ये थोड़ा क्या होता है, इसका फायदा क्या है, ये मतलब बिल्कुल ट्रांसपेरेंट सा हो जाता है। दिखता नहीं है कि यहाँ कोई प्रोसेस किया हुआ है। सिर्फ इसी को लगाते वो भी सही था, लेकिन हमने पक्का काम करना था कि दोबारा लीकेज ना आए। जब हमने ये होल फिल कर दिया, पपड़ी निकाल के सब कुछ कर दिया, फिर हमने दूसरा प्रोडक्ट यूज किया जो है एलिफेंट शील्ड रबर करके कुछ है। मतलब कोल टार की तरह वो प्रोडक्ट है, वो काफ़ी कंपनीज बनाती हैं। ये एलिफेंट शील्ड रबर एक कंपनी का नाम है, उनका प्रोडक्ट था। तो इसको यूज़ किया। जब हमने वो लगा दिया था, उसको सूखने दिया, फिर हमने इसको यूज़ किया। इसमें क्या होता है, ये केमिकल क्या है, इसको मतलब बॉक्स आता है आपको अमेजोन कहीं से मिल जाएगा, 1 लीटर का 2 लीटर का ये आता है बॉक्स। तो इसको रेडीमेड होता है, मतलब ना कुछ इसमें मिक्स करना है, सीधा डब्बा खोला और लगाने लिए रेडी हो जाओ। इसके साथ एक क्या आता है, नॉन वूवन मतलब क्लोथ्स आता है, एक लेस, जैसे आपने वो बैग्स देखे होंगे ना नॉन वूवन, जो कपड़े की तरह रहते हैं बैग, तो वैसे ही कपड़ा आता है। उसको क्या करना है, पहले एक लेयर मारनी है। जहां भी आपको ये जो हमने केमिकल लगाया, जहां आपको लीकेज लगता है, वहां पे पहले एक लेयर मार लो इसकी, ठीक है। एक लेयर मार लो, सूखने मत देना। एक लेयर मारी, उसके ऊपर वो कपड़ा जो रहता है, कपड़ा जो शीट बोल दो, शीट इसी के साथ आती है वो शीट, तो वो शीट चिपक रखनी है उसके ऊपर। फिर उसके ऊपर वो एलिफेंट शील्ड रबर लगाना है। मतलब आपने एक लेयर लगाई, हॉरिजॉन्टल लगाई, थोड़ी जगह लगाओ, ये पूरी जगह लगा के फिर ऊपर लगाने जाओगे तब तक वो सूख गया होगा। थोड़ी जगह लगा लो, 1-2 फुट लगाई, उसके ऊपर वो शीट रखी, फिर उसके ऊपर वो कोट किया, ठीक है। 2-3 कोट किया, अच्छे से कोट किया, आपको लग रहा है कि यहाँ लेयर प्रॉपर से हो गई है। जब वो लेयर हो जाएगी उसके ऊपर, तो प्रॉपर से हर जगह वो लेयर मार दो। जैसे वो मार दिया, उसके बाद आपका जहां लीकेज होगी
वो मैं तो मतलब अभी मैं प्रोडक्ट की तो गारंटी नहीं दे रहा हूं, लेकिन अभी हमने जो प्रोडक्ट यूज किया तो ऐसा लग रहा है कि अभी लीकेज 1-2 साल या 3 साल आने नहीं वाली है, क्योंकि तुरंत जैसे मैंने 30 मिनट वो एलिफेंट शेल रबर यूज किया, उसके 30 मिनट बाद बारिश पड़ गई और उसका रिजल्ट बहुत ज्यादा अच्छी था। ये प्रैक्टिकली मैं चीज बोल रहा हूं। तो जब उसको हमने लगा दिया, वैसे तो बारिश पड़ गई थी, कुछ नहीं हुआ, लेकिन आपको क्या करना है, अप्रॉक्स वो 1 दिन सूखा रहेगा तो बिल्कुल हार्ड सा हो जाता है वो। तो जब आपको वो अप्लाई करना है तो उसको एक्सपोज छोड़ दो, ये ढकने ढुकने की जरूरत नहीं है, कि वो थोड़ा रहे और उसके बाद सूखने के बाद आप उसको यूज कर सकते हो। मतलब वो उसकी लाइफ अच्छी होगी, वो लीकेज वहां से रुक जाएगी। एक चीज ध्यान रखना, मैं बोलूंगा नहीं, लेकिन अगर आपको लगता है कि उसकी लाइफ थोड़ी और बढ़ानी है, मतलब आपने वो लगा दिया, दोनों चीजें लगा दी, उसके ऊपर ना थोड़ा थोड़ा अगर पॉसिबल हो, एक जो 48 घंटे बाद या थोड़े घंटों बाद उसके ऊपर एक कंक्रीट की लेयर डाल दो, ठीक है, जो जिसमें ज्यादा पानी ना हो। कंक्रीट थोड़ा रखना जिसमें पानी कम हो, वो कंक्रीट पतला पतला चढ़ा दो कि वो लेयर खराब नहीं हो कहीं चलने वाले एरिया, क्योंकि जहां अगर वो चलने वाला एरिया नहीं है तो इतनी जरूरत नहीं है कंक्रीट डालने की। अगर वो लोग चलते वलते रहते हैं उस एरिया में तो वहां पे एक कोई 30 mm या 40 mm की छोटी कपची डाल के 8-10 mm की 30-40 mm का वो मोटा सा परत उसके ऊपर चढ़ा दो। आप प्लास्टर भी कर सकते हो, वाटर प्रूफिंग प्लास्टर, तो वो कर दोगे तो वो सेफ हो जाएगा। तो इस तरीके से इस छत की लीकेज हमने रोकी, तो आप भी कर सकते हो। ये कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं था, आप किसी भी कंपनी का केमिकल यूज करो, हजारों कंपनी है जो ये चीज बनाती हैं, आप उनका भी यूज कर सकते हो। तो अभी मैं लेता हूँ अलविदा, लेकिन इसके रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन रहती है, क्वेरी रहती है, हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, नीचे व्हाट्सएप ग्रुप है, और अभी कंसल्टेशन आपके लिए शुरू की है पेड, 200 रुपये कॉल रहती है, आप कॉल कर सकते हो। 200 रुपये में जो भी डाउट रहता है हाउस कंस्ट्रक्शन के रिलेटेड वो क्लियर किया जाता है। अभी मैं लेता हूँ अलविदा, थैंक यू गाइस।